मैं दीपक सौराई प्रथम वर्ष की छात्रा। आज आप सभी को सर्दी और जुकाम हमें कैसे होता है, क्यों होता है, अगर हो जाता है तो हमें क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, ठीक है। ठीक है, तो आज मैं आपको बताऊंगी कि सर्दी जुकाम क्या होता है। अगर ये हो जाता है तो हमें पता कैसे चलता है कि हमें सर्दी जुकाम हो गया, तो इसके क्या क्या लक्षण होते हैं, और अगर हमें सर्दी जुकाम हो गया है तो हमें क्या क्या सावधानियां बरतनी चाहिए, ठीक है, उसका इलाज कैसे करना चाहिए। तो इस सभी के बारे में आपको बताऊंगी। तो सबसे पहले बताती हूँ कि जुकाम क्या होता है। जब हमारे नाक से तरल पदार्थ निकलना स्टार्ट हो जाता है, उसके साथ हमें छींके भी आने लग जाते हैं, तो उसको बोलते हैं जुकाम, ठीक है। और खांसी का क्या मतलब होता है, जब एक फोर्सफुली हवा हमारे अंदर से बाहर आती है, उसको हम बोलते हैं खांसी। और हमें पता कैसे चलेगा कि हमें जुकाम और खांसी हो गई है। तो देखो अगर कहते हैं हमें हमारी आंखों में पानी आ रहा है, तो ये लक्षण क्या है। अच्छा बताओ, हम क्या लक्षण होते हैं कि हमें जुकाम हो गया, खांसी हो गई, उसके क्या लक्षण होते हैं, तो ये बताओ। Running nose, bad throat, teary eyes, nasal congestion, कुछ खाने का मन नहीं करता, टेस्ट नहीं आता, स्मेल बहुत ज्यादा और मतलब क्या वीकनेस हो जाती है, अजीब सी बदबू होती है। अगर बहुत ज्यादा बढ़ जाता है तो फॉल स्मेल आना स्टार्ट हो जाती है। फीवर होगा नहीं होगा होता है। ज्यादा दिन हो गया फीवर हो जाता है। माइंड और इन सब चीजों के चलते में फीवर भी हो जाता है, ठीक है। तो ये मेन कहते हैं कारण है, मेन लक्षण है जिसकी वजह से क्या हो जाता है, हमें जुकाम में पता चलता है कि हमें जुकाम हो गया है। तो क्या होगा, हमें लगातार हमारे सर में दर्द होगा, हमें अनइजीनेस होगा, हमें बाबा छींकनी आएगी, हमारी आंखों में दर्द होगा, पानी आएगा, ठीक है। नाक से भी कहते हैं हमारे नोज जो म्यूकस है वो रिलीज होता रहेगा, ठीक है। हमें कहते हैं भूख लगना थोड़ी कम हो जाएगी, क्योंकि जब कफ करेंगे, खांसी करेंगे तो हमारा गला थोड़ा सा बंद हो जाता है, ठीक है। और हमें सुगंध आना भी बंद हो जाती है, स्मेल आना बंद जाता है, टेस्ट लॉस हो जाता है, कुछ भी खाते हैं उसका टेस्ट नहीं आता, हमें बुखार सा रहता है, हमारा मन करता है पूरे दिन दोपहर में बैठ रहो, मतलब वीकनेस सी हो जाती है, ठीक है। अब अगर हमें ये हो रहा है तो हमें क्या क्या ठीक है। तो देखो अब बात करते हैं कि अगर हमें सारे लक्षण हो रहे हैं तो इसका मतलब है कि हमें जुकाम या फिर खांसी हो गई। तो अब बात करते हैं कि हमें ये कैसे होता है जुकाम। एक तो हवा से होगा, अगर हम संक्रमित एयर के अंदर आ रहे हैं, ठीक है, किसी को पहले से ही खांसी है, जुकाम है, हम हवा के और तुम उसका बनाए हो कुछ यूज करो, ठीक है, उसको दिखाया करो पेशेंट को। आपको एक्चुअली यूज हो चुका है। संक्रमित एयर के अंदर आ रहे हैं, ठीक है, किसी को पहले से ही खांसी है, जुकाम है, हम हवा के और तुम उसका बनाए हो कुछ यूज करो, ठीक है, उसको दिखाया करो पेशेंट को। आपको एक्चुअली यूज हो चुका है। ये सारे लक्षण जैसे कि देखो आंखों में जलन का खुजली होना, तो आपको ये शिकायत रहेगी कि आगे आपकी आंखों में जलन होगी, खुजली होगी। दूसरा, आंखों में पानी आना स्टार्ट हो जाएगा अगर आपको सर्दी खांसी जुकाम है तो, ठीक है। आपको बार बार छींके आएगी और आपका लगातार सिर में तेज दर्द होगा आपको, ठीक है। नाक बहना, बस बुखार हो जाना, ठीक है, नाक का बहना स्टार्ट हो जाएगा, बुखार हो जाएगा, शरीर में लगातार दर्द रहेगा और भारी भारीपन महसूस होगा आपको, भूख न लगना, भूख नहीं लगेगी आपको, सुगंध न आना, ठीक है, आपको स्मेल नहीं आएगी और आपका और स्वाद भी नहीं आएगा, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि हमें सर्दी जुकाम हो कैसे जाता है, क्या रीजन है जिनकी वजह से होता है। तो लक्षण है, हमें लक्षण हो रहा है, हमें हो गया, हुआ कैसे है कि हवा से, ठीक है। हवा से कैसे कि जिसने जो भी इन्फेक्टेड पर्सन था उसने क्या करा, खांसा, छींका, उसने सारे के सारे वायरस बैक्टीरिया एयर में दे दिया, फिर हमने जैसे उस हवा में सांस ली, वो हमारे शरीर के अंदर गया, हमें भी क्या हो गया, सर्दी जुकाम हो गया। बदलते मौसम या ठंड या गर्मी के माहौल में देखो, अगर जैसे मौसम जैसे अभी गर्मी है फिर सर्दी आएगी, तो बहुत सारे बच्चों को क्लास में छोटे से बड़े है ना, हर मोहल्ले में हर क्लास में यही होगा, सर्दी जुकाम हर किसी को होगा, ठीक है। ठंडा गर्म खाने की वजह से अगर हम ठंडा या गर्म खाते हैं, हमने क्या कहते हैं गर्म खा लिया तो उससे हमें क्या करता है, सर्दी जुकाम हो जाता है ना। जिसकी प्रतिरोधक क्षमता कम होती है, इम्यूनिटी कम होती है, सपोज 5-6 बच्चों का ग्रुप है, उसमें एक को जुकाम हो गया, ठीक है, तो ऐसा होगा कि उसमें से एक दो और बच्चों को होगा क्योंकि वो उसके संक्रमण में, लेकिन बाकी 3 को नहीं होगा। क्यों? क्योंकि जो 2 बच्चे थे उनकी जो प्रतिरोधक क्षमता थी, बीमारियों से लड़ने की जो क्षमता थी वो उनकी कम थी, और जो 3 बच्चे उनकी ज्यादा थी, तो उस वजह से भी हमें सर्दी जुकाम होता है। प्रदूषण से देखा होगा, जहाँ पे डस्ट होती है, प्रदूषण होता है, अगर हम उन जगहों पर जाते हैं जो नहीं सुने उनसे क्वेश्चन पूछे तो हमें क्या होता है, वहाँ पे भी सर्दी जुकाम छींक ऐसी शिकायत होती है। जितने भी अगर ये भी है, अगर किसी को विटामिन डी की कमी हो
बार बार होता है तो उसको हम विटामिन डी के सप्लीमेंट्स देते हैं। एलर्जी या फिर जो सीजनल फ्लू चलता है उसकी वजह से भी हमें क्या होता है, फ्लू, हमें खांसी जुकाम इन सब शिकायतों का सामना करना पड़ता है। ठीक है, अब हो गया कि हमें खांसी जुकाम क्या होता है, हमने पढ़ लिया कैसे होता है, ठीक है, ये भी पढ़ लिया कि क्या लक्षण होते हैं। अब है कि अब हमें हो गया तो अब हम क्या करें। तो देखो अगर छोटा सा मतलब एक अब हम उठते हुए ठीक हो जाएंगे, अब दूसरे हमें अपने घर पर क्या करना है, अगर हमें सर्दी से हमारा पूरा गला फंसा हुआ है तो हमें गर्म पानी पीना है ताकि जो हमारे अंदर कफ है वो निकल कर आए बाहर, हम जल्दी सही हो। ठीक है, जितनी जल्दी बैक्टीरिया वायरस हमारी सही हो, ठीक है, जितनी जल्दी बैक्टीरिया वायरस हमारी बॉडी से बाहर आएंगे उतनी जल्दी क्या होगा, हम सही होंगे, हमें रिलीफ मिलेगा, हम इजीनेस महसूस करेंगे। पानी में नमक डालकर गरारा करें। ठीक है, अगर किसी का गला बहुत एकदम अनइजीनेस सा महसूस हो रहा है, कुछ है ऐसा कि खाना जा नहीं रहा, प्रॉब्लम हो रही है, तो क्या करो, गर्म पानी में थोड़ा सा नमक डालो। ठीक है, गर्म पानी में नमक डालने के बाद उसका फिर क्या करो, गरारा करो, गुल्ली करो, तो क्या होगा, थोड़ा गला खुलेगा, साफ होगा। सोते समय क्या करो, सोते समय अगर किसी को प्रॉब्लम है तो क्या करो, सोते समय गर्म दूध में हल्दी डालकर पियो, कि हल्दी में क्या होता है, बहुत सा औषधि गुण पाए जाते हैं, बहुत अच्छी होती है हल्दी। ठीक है, आपकी इम्यूनिटी को भी, आपकी प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती है। तो उसके लिए क्या करना है, रात को सोते समय हल्दी में दूध डाल, दूध में हल्दी लेना है। ठीक है, अगर किसी को दूध नहीं पसंद होता ना, नहीं पिया जाता, तो क्या कर सकते हो कि मसाले से अदरक, उसके अंदर लौंग, काली मिर्च, ये सब डाल के अगर आप पियोगे तो भी क्या होगा, आपको बहुत अच्छा महसूस होगा, अच्छा रिलीफ मिलेगा उससे आपको। ठीक है, अब किसी की जो नोज होती है बहुत ज़्यादा कंजस्टेड सी हो जाती है ना, तो उसके लिए क्या करना है कि घर में आपको पतीला है तो पतीले में पानी गर्म करके अच्छे से बॉईल करके फिर चादर ओढ़ के भाप लो उसकी। और अगर मशीन है और अगर घर पे ही भाप की मशीन है तो उससे क्या करो, आप भाप लो ताकि क्या हो, आपकी नोज खुले, एक्सपैंड और अच्छे से आप सांस ले सकते हो। और अगर किसी को उसमें बुखार की शिकायत है, अगर ज़्यादा बुखार की शिकायत है तो आप क्या कर सकते हो, पीसीएम ले सकते हो, पैरासिटामोल की टेबलेट आप ले सकते हो। ठीक है, ये तो हमारे घरेलू नुस्खे हो गए। ठीक है, नुस्खा हो गया। ठीक है, और अगर क्या है किसी को और भी ज़्यादा है, मतलब खांसी खत्म नहीं हो रही है, जुकाम लगातार हो रहा है, बहुत पेन है बॉडी के अंदर, बिल्कुल बुरा हाल होता है, आंखें लाल हो गई, तो आप क्या करोगे, फिर डॉक्टर के पास जाओगे। फिर घरेलू इलाज नहीं करना, घर बैठकर फिर कहाँ जाना है, डॉक्टर के पास जाना है। फिर जैसे आपको मेडिकेशन को बताता है उसको आपको फॉलो करना है। ठीक है, फिर देखो अभी क्या हमने पढ़ लिया कि खांसी जुकाम क्या होता है, उसके क्या लक्षण होते हैं, अगर हमें हो गया तो हमें क्या सावधानियां करनी। अब ये है कि हमें ना हो, मतलब बार बार हो रहा है भाई, तो चाहेंगे ना कि भी हमें ना हो, हमारी इम्यूनिटी भी बरकरार है, तो उसके लिए हमें क्या करना है, सबसे पहले जिनकी इम्यूनिटी कमजोर होती है, जो कुपोषित बच्चे होते हैं, जो छोटी एज ग्रुप के बच्चे होते हैं, है ना, और जो भीड़ भाड़ वाली जगहों पे ज्यादा जाते हैं, ऐसे एज ग्रुप को क्या होता है, बहुत जल्दी क्या कहते हैं, सर्दी जुकाम होने का खतरा होता है। ठीक है, या फिर जो बच्चे हाथ ही नहीं धोते, ठीक है, बिना हाथ धोए चीजों को छुआ उसी से अपना खाना खा लिया, तो उन बच्चों को भी ज्यादा होता है। तो हमें क्या करना है, पहला काम कि हमें सर्दी जुकाम बार बार जल्दी ना हो, सबसे पहले हमें अपने हाथ धोने। हाथ हमें कब कब धोने, अगर हमारे घर में कोई छोटा बच्चा है, ठीक है, ठीक है, अगर हमारे घर में कोई छोटा बच्चा है, सारे फोन यूज करते हैं, ठीक है, अपने एक फ्रेंड का भी करते हैं, सपोज किसी की फ्रेंड को जुकाम है, आपने उसका फोन यूज कराया, उसने उसको जुकाम था, कोई अपना बाबर फोन यूज कर दिया, तो इससे क्या होगा, उसको खत्म ही नहीं होगा, वायरस फैलता रहेगा। तो फोन छूने से पहले भी आपको क्या करना है, अपने हाथ धोने। ठीक है, बाहर चीजों को छूने से बचना है, जैसे अगर आप बाहर जाते हो जितना कम हो उतनी कम चीजों को छो, सारी चीजों को छूने की जरूरत नहीं है। फिर है आपका स्वस्थ भोजन खाना। अब देखो स्वस्थ भोजन खाने का मतलब ये नहीं कि आप संतुलित आहार ले लो, अच्छी बात है, लेकिन हमें उसके लिए भी सावधानी बरतनी है कि आपको खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद, ठीक है, खाना खाने से पहले और खाना खाने के बाद भी क्या करना है, अपने हाथों को साफ करना है। इससे क्या होगा कि जो बैक्टीरिया वायरस है वो बढ़ेगा नहीं, एक लिमिटेड पर्सन तक ही सीमित रहेगा। फिर है आपका खांसते या छींकने के पश्चात, जब भी आप खांसोगे छींकोगे उसके बाद भी क्या करना है, आपको अपना हाथ धोने हैं। ठीक है, और ऐसे खुले में नहीं छींकना है, तो कोई हैंकरचीफ लेना है या फिर एल्बो वगैरह के अंदर क्या करना है, आपको स्नीज करना है, छींकना है, ताकि क्या हो, जो वायरस है बैक्टीरिया वो ओपन एयर के अंदर ना आए। तो उससे क्या होगा, जो हेल्थी पर्सन है वो उस एयर को इनहेल करेगा और जब वो भी संक्रमित हो जाएगा, उसको भी इन्फेक्शन पहुंच जाएगा, वो भी खांसी जुकाम से पीड़ित हो जाएगा। उसके बाद आपको अगर आप बाहर है या घर में है ना, तो जब भी आप अपना मुंह हाथ टच करोगे, ठीक है, तो उससे पहले आपको अपने हाथ धोने, क्योंकि ये सबसे अच्छा सोर्स होता है हमारे अंदर इन्फेक्शन जाने का। तो अपने मुंह को बार बार नहीं टच करना है, और जब भी आप टच करोगे तो उससे पहले अपने हाथों को धोना है। ठीक है, तो मुंह हाथ धोने से पहले भी अपने हाथों को साफ करना है। और हम क्या कर सकते हैं,
से नियमित डेली व्यायाम करो, उससे भी क्या होगा, आप स्वस्थ रहोगे। ठीक है, एकदम ठंडा पानी ना पिए, कभी भी हमें एकदम चिल्ड पानी नहीं पीना चाहिए, उससे भी हमें सर्दी जुकाम होने की शिकायत रहती है। जब भी आप भीड़ भाड़ वाली जगहों पे जाओगे, वैसे भीड़ भाड़ वाली जगहों पे नहीं जाना चाहिए, लेकिन आपको जाना पड़ रहा है, एकदम से भीड़ हो गई है, तो उस समय आप मास्क का यूज करो। ठीक है, जैसे क्या होगा, अगर कोई पर्सन इन्फेक्टेड है तो उससे आपको वायरस कीटाणु जीवाणु नहीं मिलेगी। और अगर कोई बंदा ऐसे आपकी क्लास में या कहीं पर भी कि उसको ऑलरेडी है जुकाम खांसी है, तो उससे थोड़ी सी दूरी बनाए। ठीक है, ताकि आपको ना हो, आपको कभी घर पे रहेगा तो ऐसे बढ़ता रहेगा बैक्टीरिया। ठीक है, ये सारी चीजें थी कि हमें जुकाम कैसे होता है, क्यों होता है, हमें ना हो उसमें भी क्या सावधानी बरतनी चाहिए, और अगर हो गए तब हमें क्या करना चाहिए। ठीक है, और आप सब बताओ हमें जुकाम किस किस कारणों से होता है। बैक्टीरिया वायरस से हो गए, या हम धूल में पिए गए हैं, रेस्टोरेंट में काम करे, छोटे बच्चे हाथ भी धो रहे और गंदे हाथ से खाना खाया है, कोई एलर्जी हो गई उसकी वजह से जाता है, या फीवर भी हो जाता है। ममता तुम बताओ, अगर हमें खांसी जुकाम हो गए तो हमें क्या करना चाहिए। क्या करना चाहिए? हाँ, भाप लेनी है। वेरी गुड, ठीक है। भीड़ वाली जगहों पे नहीं जाना चाहिए, लेकिन आपको जाना पड़ रहा है, एकदम से भीड़ हो गई है, तो उस समय आप मास्क का यूज करो। ठीक है, जैसे क्या होगा, अगर कोई पर्सन इन्फेक्टेड है तो उससे आपको वायरस कीटाणु जीवाणु नहीं मिलेगी। और अगर कोई बंदा ऐसे आपकी क्लास में या कहीं पर भी कि उसको ऑलरेडी है जुकाम खांसी है, तो उससे थोड़ी सी दूरी बनाए। ठीक है, ताकि आपको ना हो, आपको कभी घर पे रहेगा तो ऐसे बढ़ता रहेगा बैक्टीरिया। ठीक है, ये सारी चीजें थी कि हमें जुकाम कैसे होता है, क्यों होता है, हमें ना हो उसमें भी क्या सावधानी बरतनी चाहिए, और अगर हो गए तब हमें क्या करना चाहिए। ठीक है, और आप सब बताओ हमें जुकाम किस किस कारणों से होता है। बैक्टीरिया वायरस से हो गए, या हम धूल में पिए गए हैं, रेस्टोरेंट में काम करे, छोटे बच्चे हाथ भी धो रहे और गंदे हाथ से खाना खाया है, कोई एलर्जी हो गई उसकी वजह से जाता है, या फीवर भी हो जाता है। ममता तुम बताओ, अगर हमें खांसी जुकाम हो गए तो हमें क्या करना चाहिए। क्या करना चाहिए? हाँ, भाप लेनी है। वेरी गुड, ठीक है। और 20 ml लेनी है अगर बुखार हो जाए। ठीक है, गर्म पानी में नमक डाल के गरारे करने हैं। ठीक है, थैंक यू करना है ताकि दूसरे को ना हो। हैंड वॉश भी करनी है बार बार। हमें सर्दी जुकाम से हमें सर्दी जुकाम ना हो उसके लिए क्या सावधानियां बरतनी चाहिए। आ जाओ, हमें क्या सावधानी बरतनी चाहिए, कोशिश करनी चाहिए पब्लिक प्लेस में ना जाए ज़्यादा, और जाए तो हमेशा सेफ्टी मास्क यूज करें, और बाहर से आने के बाद मुझे हैंड वॉश करें, कोई चीज़ टच करने से पहले हैंड वॉश करें, और आपको जुकाम है तो अच्छी डाइट लेनी जरूरी है, विटामिन डी से